हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लिए हेल्थ से रिगार्डिंग टॉपिक लेके आई हुई हूँ, जो कि ये जो हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम है काफ़ी कॉमन और बहुत ही आम प्रॉब्लम है, जो कि सभी के घरों में सुनने को मिलती है, जिसे हम कहते हैं स्नोरिंग और हिंदी में खर्राटे। है तो छोटी सी प्रॉब्लम, लेकिन इसकी वजह से कई लोगों को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ जाता है। जो लेता है उसे समझ में तो नहीं आता, क्योंकि वो तो सोता रहता है, लेकिन जिसकी नींद खराब होती है उसे जरूर समझ में आता है कि ये एक छोटी बात नहीं है, ये बहुत ही बड़ी बात है। और लोगों को शिकायत बनी रहती है कि इसकी वजह से हमारी नींद पूरी नहीं हुई है। और कई लोग तो इतने फैमिलियर हो जाते हैं इससे कि बोलते हैं अब तो ये आदत सी हो चुकी है, बट ऐसा नहीं है फ्रेंड्स। छोटी सी छोटी चीज बहुत ही बड़े बीमारी का कारण बन सकती है, इसलिए इन बातों का ध्यान देना बहुत ही जरूरी है। तो अगर आपके जान पहचान में किसी को इस समस्या का समाधान चाहिए तो ये वीडियो उन लोग को जरूर दिखाइएगा, क्योंकि ये वीडियो उन लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। ये एक तरह की थेरेपी और एक टेक्निक बोल सकते हैं, और इस टेक्निक को फॉलो करने के लिए केवल आपको 1 मिनट से भी कम समय देना पड़ेगा, जिससे आप अपने खर्राटों को परमानेंट के लिए बंद कर सकते हैं। तो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, मैं हूँ ज्योति और अपने YouTube चैनल में फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ, जहाँ हम बात करते हैं ब्यूटी, हेल्थ, वेलनेस एंड मच मोर थिंग्स। आप मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका आईडी लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इस टेक्निक को फॉलो करने के कुछ प्रोज हैं और कुछ कॉन्स भी हैं, तो ये दोनों चीजें मैं वीडियो के एंड में बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक जरूर करिएगा, और हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। फ्रेंड्स, आपने सुना ही होगा कि खर्राटों में कितने टाइप के साउंड्स होते हैं, काफी मधुर मधुर, सुरीले सुरीले। आपका एक्सपीरियंस तो कहता ही होगा। एक्चुअली ये जो आवाज होती है वो आपके सांस लेने और छोड़ने के बीच में जो रुकावट आती है उसे हम खर्राटे कहते हैं। ये बहुत ही कॉमन और बहुत ही आम लैंग्वेज में मैंने बताया है। फ्रेंड्स, इसके जो कॉजेज होते हैं वो किसी डिजीज से कम नहीं होते हैं, तो फ्रेंड्स डोंट बी लाइटली, ये आपके हेल्थ से रिलेटेड बहुत ही बड़ी डिजीज के सिम्टम्स हैं। देखा जाए तो इसके कॉजेज होते हैं लाइक साइनस, कफ, थायराइड, एलर्जी, ज़्यादा से ज़्यादा ड्रिंकिंग करना, पर्याप्त मात्रा में नींद न लेना, सही तरीके से ना सोना, और घूम फिर के हम आ जाते हैं वेट पे। तो ये सारी जो चीजें हैं वो आपके ब्रीदिंग्स में रुकावट पैदा करती हैं। इस मेथड को कहते हैं जल नीति। इस मेथड में करना क्या है, आपको इस तरह से मलासन पोज में बैठ जाना है, और आपको 1 गिलास गुनगुना पानी और उसमें 1 चुटकी भर नमक डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर दें। और इस तरह से मेरे पास जल नीति का एक पात्र है, प्लास्टिक, ये ऑनलाइन आराम से मिल जाते हैं। अगर नहीं है तो आप बॉटल में छेद करके भी कर सकते हैं। इस पात्र में मैंने वो पानी भर दिया। इस प्रोसेस को करने के लिए जो सांस वाली क्रिया है वो आपको अपने मुंह से करना है, मतलब नाक से भूल जाना है कि आपको नाक से सांस लेना है और छोड़ना है। बस अपने सर को अच्छी तरह से आप झुका लीजिए और इस तरह से पात्र को नाक में फिट कर दीजिए, और दूसरे नाक से वो पानी आपका निकलेगा। धीरे धीरे आप तिरछा करते जाएंगे और वो उस तरह से दूसरे नाक से निकलता जाएगा। फर्स्ट टाइम आप करेंगे तो आपको करने में थोड़ा सा हेजिटेशन और डर भी लगेगा, क्योंकि ये आपके नाक में पानी जा रहा है। कभी आपने अगर नोटिस किया होगा कि स्विमिंग पूल वगैरह में या नदी में नहाते वक्त जैसे नाक में पानी भर जाता है ना, वैसा ही फील होगा। और जब नाक में पानी भरता है तो आंखों से भी पानी गिरता है। इसी तरह से आपको दूसरे नोज साइड से भी क्लीन करना है। तो ये इससे जितने भी आपके अंदर के डर्ट वगैरह होंगे वो रिमूव हो जाएंगे। इस क्रिया को करते वक्त अगर आपके आंख और मुंह से भी पानी निकलता है तो घबराने की कोई बात नहीं है। ये आपके अंदर डर्ट को रिमूव कर रहा है और आपके नजल जो क्रिया है उसको पूरा क्लीन करने का काम कर रहा है। इस क्रिया को करने के दौरान आपको तुरंत खड़े होकर सर ऊपर नहीं करना है, आपको हेड अपना डाउन रखना है, और इस ड्यूरिंग आपको कपालभाति करना है। कपालभाति करने का रीज़न एक यही होता है कि आपके अंदर जितना भी वाटर गया है उसको आप पूरी तरह से निकाल दें, ताकि वो पानी आपके सर में ना जाए।
जब आप ये क्रिया कर लेंगे तो अपने आप में आपको बहुत ही रिफ्रेशमेंट फील होगा और बहुत ही अच्छा लगेगा। ऐसा लगेगा कि आपकी बॉडी पूरी तरह से अंदर से क्लीन हो चुकी है। इस क्रिया को करने से आपके इस एरिया की जितनी भी बीमारियां होती हैं वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएंगी। लाइक मैंने आपको कफ, साइनस और माइग्रेन ये सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा और साथ ही साथ आपके आँखों की रोशनी भी तेज हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, इस क्रिया को करने के लिए आपको केवल आधे से भी कम मिनट देना है और ये रोजाना मॉर्निंग में आपको करना है। फ्रेंड्स, बेनिफिट तो आप जान ही गए हैं, मैंने बता दिया है कि क्या क्या है। नुकसान इसके है नहीं, लेकिन डिपेंड करता है कि आप इसे किस तरीके से करते हैं। मतलब अगर आप इसे सही तरीके से करेंगे तो इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन अगर आप थोड़ी भी मिस्टेक कर देते हैं, इसका मतलब इस ड्यूरिंग अगर आप नाक से सांस ले लेते हैं तो पानी सर में चढ़ जाएगा, जिसकी वजह से आपको सर दर्द भी होने के चांसेस हो सकते हैं। इस क्रिया को जब आप पहली बार करेंगे तो मे बी आपकी वॉइस थोड़ी हैवी हो सकती है, तो डरने वाली बात नहीं है, वो केवल एक दिन का है। अगर आप रेगुलर ये चीज़ें करेंगे तो आपके वॉइस में भी क्लैरिटी बहुत अच्छी आएगी। सो फ्रेंड्स, ये 1 मिनट से भी कम वाली जो मेथड है वो आपकी काफ़ी मदद कर सकती है और स्नोरिंग जैसी जो समस्याएं हैं उसका तो परमानेंट सॉल्यूशन है। सो गाइज, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है जो इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। खर्राटे से तो मैं भी काफ़ी परेशान थी, परमानेंट सॉल्यूशन हो चुका है। नाउ आई एम हैप्पी। अब आपकी बारी है, अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अभी के लिए बाय बाय, साइनिंग ऑफ।